हीरो स्प्लेंडर वर्सेस बजाज प्लेटिना। स्प्लेंडर के अंदर मिल जाता है 57.2 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन, वहीं प्लेटिना मिल जाता है 102 सीसी का सिंगल सिलेंडर एयर कूल्ड इंजन। अब बात कर लेते हैं दोनों की पावर के बारे में। स्प्लेंडर की पावर है 7.91 bhp और 8.05 Nm का टॉर्क, वहीं प्लेटिना की पावर है 7.09 bhp और 8.34 Nm का टॉर्क। अब बात कर लेते हैं दोनों की माइलेज के बारे में। स्प्लेंडर का माइलेज 7 से 65 किलोमीटर प्रति लीटर, वहीं प्लेटिना का है 70 से 75 किलोमीटर प्रति लीटर। और अब बात कर लेते हैं दोनों की टॉप स्पीड के बारे में। दोनों की टॉप स्पीड करीब 85 से 90 किलोमीटर प्रति घंटा है। और अब बात कर लेते हैं दोनों की प्राइस के बारे में। स्प्लेंडर का प्राइस स्टार्ट हो जाता है 71,495 रुपए एक्स-शोरूम से, वहीं प्लेटिना का स्टार्ट हो जाता है 63,903 रुपए से। अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।